मैं तो कुछ भी पढ़ के नहीं आया। अरे तू टेंशन क्यों ले रहा है, मैं हूं ना, चल मेरे साथ। लो पेपर, जाओ जगह पर बैठो। मेरा रोल नंबर है 24। और मेरा रोल नंबर है 34। अबे साले बैठ जा चुपचाप। सर ये दोनों बेस्ट फ्रेंड है, ये दोनों साथ में कैसे बैठ गए? ए उठ, चल पीछे जाके बैठ। भाई यार कुछ भी नहीं आ रहा। ए ये सब क्या हो रहा है? सर गाली बक रहा था मेरे को, क्या करूं? सर मैंने थोड़ी बकी इसको चुप, बैठ जा अपनी जगह पे। भाई प्लीज बता दे यार। उसके अंदर देख, अंदर। तुम बिन ऐसे में जल बिन मछली, जान मेरी शान हो यार तुम नकली, जान मेरी शान हो यार तुम नकली। आगे देखना सर।